नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सीमा बोरा। दोस्तों, आज हम आपको सांस फूलना, सांस चढ़ना या हांफना जैसी समस्या को दूर करने वाले कुछ लाभकारी अभ्यास बताएंगे। सांस चढ़ना या सांस फूलना एक बेचैन भरी स्थिति होती है जब हमारे फेफड़ों में ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में नहीं पहुंच पाती है या कठिनाई से जाती है, तो यह सांस फूलने की समस्या उत्पन्न होती है। दोस्तों, जब हम बहुत अधिक फिजिकल वर्क करते हैं या मेंटल स्ट्रेस में होते हैं तो सांस फूलने एक आम बात है। इस समस्या के होने के अनेकों कारण होते हैं। इसका मुख्य कारण ओवरवेट या मोटापे का होना, धूल, धुआं, वातावरणीय प्रदूषण के कारण, अत्यधिक ठंड लगना और अधिक एक्सरसाइज करने के कारण, शरीर में पानी की कमी के कारण, एंजाइटी या तनाव के कारण और कोई व्याधि विशेष की स्थिति में, जैसे जिन लोगों को हृदय संबंधी या फेफड़ों की कोई समस्या हो, उस कारण भी सांस फूलना या हांफने की समस्या होती है। अस्थमा की समस्या के कारण, निमोनिया के कारण, शरीर में खून की कमी के कारण भी यह समस्या उत्पन्न होती है। दोस्तों, सांस फूलना या सांस चढ़ने की समस्या को दूर करने के लिए सबसे पहले आप कपालभाति प्राणायाम, अनुलोम विलोम प्राणायाम को 15 से 20 मिनट नियमित अपनी दिनचर्या में शामिल कीजिए। इसके बाद इन अभ्यासों को प्रैक्टिस कीजिए। इसमें सबसे पहले अभ्यास को करने के लिए आपने किसी भी आरामदायक आसन पर ऐसे बैठ जाते हैं और अपने दोनों हाथों को ऐसे अपने कंधों के पास ऐसे रख लेते हैं। श्वास अंदर भरते हुए अपने दोनों हाथों को ऐसे ऊपर उठाते हैं और श्वास छोड़ते हुए नीचे। हम भुजंग आसन को वेरिएशन के साथ प्रैक्टिस करेंगे। सबसे पहले आपने ऐसे पेट के बल सीधे लेट जाते हैं और अपने दोनों पैरों को ऐसे आपस में मिला लेते हैं और अपने दोनों हाथों को ऐसे कंधों के पास ऐसे रख लेते हैं या फिर अपने पैरों के बीच में ऐसे थोड़ा सा स्पेस रख लेते हैं, जिससे कि इस अभ्यास को करने में हमें आसानी रहे। श्वास अंदर भरते हुए ऐसे अपने शरीर को पीछे की तरफ स्ट्रेच करते हैं, कुछ देर होल्ड करके रखते हैं और श्वास छोड़ते हुए ऐसे अपनी ठोड़ी को ऐसे जमीन पर स्पर्श कराते हैं। ऐसे ही भुजंग आसन फर्स्ट को आप 10 से 15 बार मध्यम गति के साथ प्रैक्टिस कीजिए। इसके बाद इसे हम तीव्रता से प्रैक्टिस करेंगे ऐसे। फिर धीरे धीरे सीधे। इसके बाद भुजंग आसन सेकंड को प्रैक्टिस करने के लिए आपने अपने एक हथेली के ऊपर से दूसरी हथेली को ऐसे रख लेते हैं और अपने ठोड़ी को इसमें ऐसे रख लेते हैं। श्वास अंदर भरते हुए ऐसे अपने शरीर को पीछे की तरफ स्ट्रेच करते हैं और श्वास छोड़ते हुए नीचे। ऐसे ही इसे भी आप 2 मिनट से लेकर 5 मिनट तक प्रैक्टिस कीजिए। इसके बाद भुजंग आसन थर्ड को प्रैक्टिस करने के लिए यानी त्रियक भुजंग आसन को करने के लिए आपने अपने दोनों पैरों के बीच में ऐसे 1.5 से 2 फीट का ऐसे स्पेस रख लेते हैं। अपने दोनों पैरों को ऐसे फैला लेते हैं और अपने दोनों हाथों को कंधों के पास ऐसे रख लेना है। श्वास अंदर भरते हुए ऐसे अपने शरीर को ऐसे ऊपर की तरफ स्ट्रेच करते हैं और ऐसे अपने शरीर को ऐसे राइट साइड ऐसे मोड़ लेते हैं और अपने राइट पैर को ऐसे देखते हैं। फिर सेंटर में आते हैं, ऐसे अपने शरीर को ऐसे लेफ्ट साइड मोड़ते हुए अपने राइट पैर के हील को ऐसे देखें। फिर सेंटर में आइए। यह इसका एक चक्र हुआ और फिर अपनी ठोड़ी को जमीन पर ऐसे लगाते हैं। ऐसे ही से आप 8 से 10 बार प्रैक्टिस कीजिए। इसके बाद हम करेंगे भुजंग आसन और पर्वत आसन को
प्रैक्टिस करेंगे। ऐसे ही आपने सीधे ले जाते हैं, श्वास अंदर भरते हुए ऐसे अपने शरीर को पीछे की तरफ स्ट्रेच करते हैं और श्वास छोड़ते हुए ऐसे भुजंग आसन की पोजीशन पर आना है। लंबे गहरे श्वास प्रश्वास के साथ आप इस भुजंग और पर्वत आसन को 15 से 20 बार प्रैक्टिस करें। इसके बाद आपने चाइल्ड पोज में रिलैक्स करते हैं। हम करेंगे शशांक आसन को वेरिएशन के साथ प्रैक्टिस करेंगे। सबसे पहले आपने ऐसे ही वज्रासन की पोजीशन पर ऐसे बैठ जाते हैं और अपने दोनों घुटनों को ऐसे आगे से जितना आप फैला सकते हैं उतना फैला लेते हैं और श्वास अंदर भरते हुए अपने हाथों को ऐसे ऊपर उठाते हैं और श्वास छोड़ते हुए ऐसे अपने सिर को या फिर अपनी ठोड़ी को जमीन पर ऐसे लगाते हैं और अपने शरीर को ऐसे आगे की तरफ स्ट्रेच करते हैं। 10 सेकंड ऐसे ही होल्ड करके रखते हैं। नॉर्मल ब्रीदिंग और फिर ऐसे श्वास अंदर भरते हुए ऊपर को आइए और श्वास छोड़ते हुए ऐसे अपनी ठोड़ी को ऐसे जमीन पर ऐसे लगाते हैं और अपने हाथों को ऐसे ही अपने कंधों के समीप ऐसे रखते हुए इस अभ्यास को ऐसे ही आप श्वास प्रश्वास के साथ 8 से 10 बार प्रैक्टिस करें। फिर इसके बाद आपने अपने दोनों पैरों को ऐसे घुटनों को ऐसे आपस में मिला लेते हैं। इसके बाद आपने ऐसे ही वज्रासन की पोजीशन पर ऐसे ही बैठ जाते हैं और फिर अपने सिर के बीच वाले हिस्से को ऐसे जमीन पर ऐसे रख लेते हैं, जमीन पर ऐसे रख लेते हैं और अपने दोनों हाथों को ऐसे अपने हील को ऐसे पकड़ लेते हैं और ऐसे अपने सिर को ऐसे अपने घुटनों के समीप ऐसे लाने की कोशिश करते हैं। 10 सेकेंड 30 सेकेंड ऐसे ही इस शशांक आसन की पोजीशन पर रहें। ये फिर अपने दोनों हाथों को ऐसे अपने घुटनों के पीछे से ऐसे लगा सकते हैं और फिर सीधे